एक दिन स्कूल में टीचर ने पूछा, बच्चों बताओ सबसे डरावनी चीज क्या है। एक बच्चे ने कहा भूत। टीचर बोले गलत। दूसरे ने कहा परीक्षा। टीचर बोले ये भी गलत। अब बच्चे कंफ्यूज हो गए। अगले दिन सबने घर जाकर पूछा, पापा मम्मी सबसे डरावनी चीज क्या है। पापा बोले बीवी का गुस्सा। मम्मी बोली सास का ताना। बच्चे बोले नहीं सर, तो कुछ और ही बोले थे। गुस्से में मम्मी पापा स्कूल पहुंच गए। शिकायत करने लगे, आपके टीचर बच्चों का दिमाग खराब कर रहे हैं। प्रिंसिपल ने कुछ ऐसा कहा जिसे सुनने के बाद आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, लेकिन उसे सुनने से पहले कल आपको किसी से पैसे मिलेंगे। अगर आपने 3 सेकंड में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया तो 3, 2, 1, go! अब ध्यान से सुनो। तभी प्रिंसिपल ने मुस्कुराकर कहा, सबसे डरावनी चीज क्रेडिट कार्ड का बिल है जो इंसान को खामोश कर देता है।